सो बहुत से लोगों को वीवीए का मतलब नहीं पता है। वीवीए का मतलब होता है वेरिएबल वॉल्व एक्चुएशन। होता क्या है कि इसमें लगे होते हैं 2 कैन। एक कैन जब तक वर्क करता है एयर इनटेक और फ्यूल इनटेक कम करता है और ये आपको अच्छा माइलेज निकाल के देता है। लेकिन जहाँ आप 7400 आरपीएम पार करते हो तब ये आ जाता है अपने बीस्ट मोड पर, जो कि एयर और फ्यूल इनटेक ज्यादा करना शुरू कर देता है। उसके बाद आपके 250 सीसी और 150 सीसी की कोई भी बाइक आपके आसपास नजर नहीं आती है। तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि कौन सी यामाहा की ऐसी बाइक है जो नए सिस्टम आता है। थैंक यू।